हो सकता है हर दिन अच्छा नहीं होता, हो सकता है हर दिन अच्छा नहीं होता, लेकिन हर दिन में कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होता है। जिंदगी आसान नहीं होती, उसको आसान बनाया जाता है। ये जिंदगी आसान नहीं होती, इसको आसान बनाया जाता है, बर्दाश्त करके, सब्र करके और बहुत कुछ नजरअंदाज करके। बस एक रब राजी रहे, दुनिया तो वैसे भी किसी की नहीं होती। ना कर नसीब से इतना गिला है इंसान, जब रब राजी होता है तो सब चीज मिल जाती है।